दोस्तों देखिए, आज मेरे पास एक गाड़ी आई है और इस गाड़ी का जो प्रॉब्लम है, इस गाड़ी में गियर बॉक्स से बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आ रहा है। तो चलिए मैं आपको एक बार आवाज़ सुना कर दिखा देता हूँ। तो दोस्तों, इस गाड़ी में जो प्रॉब्लम मुझे लग रहा है, इस गाड़ी का जो गियर बॉक्स है, गियर बॉक्स में कोई भी एक बेयरिंग टूटा है, इसलिए दोस्तों इस प्रकार की आवाज़ आ रहा है। तो चलिए गियर बॉक्स को ओपन करके देख लेते हैं। तो सबसे पहले देखिए, गियर बॉक्स ओपन करने के लिए ये जो दोस्तों गियर बॉक्स है, ये आपका QST टाइप डिफरेंशियल है। तो इसको खोलने के लिए देखिए हमें एक साइड पहले खोलना पड़ेगा। तो एक साइड का पहिया को पहले खोल लेते हैं, ठीक है। पहिया खोलने के बाद दोस्तों इसमें जो देखिए क्लैंप लगा हुआ है, यू क्लैंप, तो इसको भी खोलना पड़ेगा। और यू क्लैंप खोलने के बाद देखिए दोस्तों इसका मोटर भी खोलना पड़ेगा। और इसमें देखिए एक जो बैलेंस रोड है, बैलेंस रोड को भी खोलना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं आप जो यू क्लैंप है, ये बोल्ट है, उसको पहले खोल लेते हैं, ठीक है। तो देखिए यू बोल्ट का चारों नट को खोल लिया। अभी दोस्तों यू बोल्ट को बाहर निकाल लेते हैं। तो देखिए ये यू बोल्ट है, ठीक है। और नीचे में देखिए यू बोल्ट का प्लेट रहता है, ये आपका प्लेट है। और दूसरा जो यू बोल्ट है उसको भी खोल लेते हैं। देखिए इसको भी खोल लिया। अभी दोस्तों ये बोल्ट खोलने के बाद मोटर को खोलना पड़ेगा और फिर जो बैलेंस रोड है उसको भी खोलना पड़ेगा, ठीक है। तो मोटर को पहले खोल लेते हैं। तो दोस्तों देखिए मोटर को गाड़ी से खोल लिया। अभी दोस्तों मोटर खोलने के बाद इसका जो बैलेंस रोड है इसको खोलना पड़ेगा। तो बैलेंस रोड को भी देखिए मैंने खोल लिया। अभी दोस्तों इसका जो ब्रेक कैम है, ब्रेक कैम में देखिए एक रॉड है, देखिए ये वाला है ब्रेक कैम। ब्रेक कैम का जो रॉड है, ब्रेक का जो रॉड है उसको खोलना पड़ेगा। देखिए ब्रेक का रॉड को खोल लिया। अभी दोस्तों देखिए गियर बॉक्स का उस पर में आपको 5 गो एलन की बोल्ट मिलेगा, तो उसको खोलना पड़ेगा, ठीक है। देखिए इसको उस साइड में आपको दिखा देता हूँ। देखिए इस साइड में जो आपका पाइप है, इसमें 5 गो एलन की बोल्ट है। तो इसको खोलने से आपका एक साइड पूरा डिफेंस आपका बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो इसको खोलने से पहले इसका जो अंदर में जो ऑयल है गियर बॉक्स का अंदर में, तो उसको पहले ऑयल को पहले निकाल लेता हूँ। तो देखिए गियर बॉक्स के नीचे आपको एक बोल्ट मिलेगा। बोल्ट को खोलने से आपका जो ऑयल है गियर बॉक्स में बाहर निकल जाएगा। तो बोल्ट को खोल के ऑयल का अंदर का जो ऑयल है उसको बाहर निकाल लेते हैं। तो दोस्तों देखिए नीचे का जो बोल्ट था उसको खोल लिया। अभी देखिए ऑयल को बाहर निकाल रहे हैं। और ऑयल निकलने के बाद अभी डिफेंस को खोलना पड़ेगा। तो देखिए गियर बॉक्स में जो बोल्ट था, 5 बोल्ट एलन की, उसको खोल लिया, ठीक है। अभी दोस्तों देखिए जो पूरा सेटिंग है इस साइड का, ठीक है, हाथ से खींचने से पूरा बाहर निकल जाएगा। तो देखिए मैं भी बाहर निकल रहा हूँ। तो देखिए एक साइड का पूरा सेटिंग बाहर निकल गया। अभी दोस्तों गियर बॉक्स को खोलने के लिए गियर बॉक्स में आपको 8 नंबर का बोल्ट मिलेगा। तो सभी बोल्ट को खोलना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए 8 नंबर का टी रेंज की मदद से गियर बॉक्स में जो बोल्ट लगा था सभी बोल्ट को खोल लिया। अभी दोस्तों गियर बॉक्स को ओपन करने के लिए ऊपर में देखिए आपको एक बोल्ट देखने को मिलेगा। तो इसमें आपको थोड़ा ठोकना है। और उस साइड में भी आपको एक बोल्ट मिलेगा, तो उस साइड का बोल्ट को भी थोड़ा ठोकना है। ठोकने से दोस्तों गियर बॉक्स जो है ओपन हो जाता है। तो देखिए गियर बॉक्स ओपन हो चुका है। अभी दोस्तों देखिए किस कारण से आवाज़ आ रहा था गाड़ी से। तो देखिए इसका जो जहाँ पर छोटा गियर लगता है उसका जो वायरिंग है, वो वायरिंग पूरा टूट चुका है दोस्तों। टूटने के कारण गियर बॉक्स से आवाज़ आ रहा था। तो देखिए ये आपका छोटा गियर है, ठीक है। देखिए इसका वायरिंग का कॉलर पूरा टूट चुका है। तो इस साइड का जो वायरिंग है उसको भी चेक करके देख लेते हैं। तो देखिए इस साइड का वायरिंग जो है इसमें भी थोड़ा प्ले आ चुका है। तो दोनों वायरिंग को चेंज करना पड़ेगा। अभी दोस्तों देखिए जो टूटा हुआ वायरिंग है, इसका जो कॉलर है, कॉलर को निकालने के लिए आपको थोड़ा स्क्रूड्राइवर की मदद से निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए मैं आपको निकाल के दिखा देता हूँ कैसे निकालते हैं वायरिंग, टूटा हुआ वायरिंग को। तो देखिए स्क्रूड्राइवर आपको इस तरह से कुछ लगाना है और लगा के आपको थोड़ा प्रेस करना है हाथ से। तो ये जो कॉलर है वायरिंग का, टूटा हुआ कॉलर आपका बाहर निकल जाता है। तो दोस्तों देखिए जहाँ छोटा गियर लगता है उसका 2 वायरिंग को मैं उठा लिया। अभी दोस्तों इसकी जगह नया वायरिंग को लगाना पड़ेगा, ठीक है। देखिए इस साइड में भी मैं वायरिंग को उठा लिया, ठीक है। तो देखिए मेरे पास 2 अभी नया वायरिंग है। और दोस्तों वायरिंग का जो नंबर है वो आपका 62012RS, ठीक है। तो देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए 6201 6201। तो दोस्तों देखिए ये नया वायरिंग है और इसको भी हम लगा रहे हैं। तो देखिए किस तरह से लगाना है आपको। पहले जो वायरिंग को आपको हाथ से थोड़ा प्रेस करना है, ठीक है। अब थोड़ा आपको हथौड़े की मदद से थोड़ा ठोकना है वायरिंग को। तो देखिए आपका आराम से अंदर चला जाता है। और ये लगाना काफ़ी आसान होता है दोस्तों, ठीक है। ये आपका इतना हार्ड नहीं है लगाना।
अभी देखिए इस साइड का बेयरिंग जो है पूरा आपका अच्छी तरह से लग चुका है और उस साइड का बेयरिंग को अभी लगाने वाले हैं। तो इसको भी पहले खोल लेता हूँ। तो देखिए इसको भी उसी तरह से आपको लगाना है। तो देखिए दोनों साइड का बेयरिंग को मैं लगा लिया। अभी दोस्तों देखिए पिनियन को कैसे सेटिंग करना है। तो देखिए इस साइड आपका मोटर लगता है, ठीक है, और उस साइड जो है आपका शैफ्ट जो है इसमें घुसता है बेयरिंग में। तो सबसे पहले देखिए छोटा वाला जो गियर है उसको पहले आपको इस तरह से लगाना है जैसे कि आपको दिखाया गया है वीडियो पे। तो देखिए छोटा गियर लग चुका है। अभी दोस्तों जो गुच्छा पिनियन है बड़ा गियर उसको लगाते हैं। तो इसके ऊपर लग जाता है कुछ इस तरह से आपका, ठीक है, देखिए आराम से बैठ जाता है। और देखिए आपको इसमें एक इम्पोर्टेंट चीज़ लगाना है जो कि आपका छोटा गियर के ऊपर लगता है। तो देखिए वो चीज़ आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये एक वाशर है और ये जो वाशर है दोस्तों ये आपका छोटा गियर के ऊपर लगता है जहाँ पर आपका डबल गियर है, ठीक है। देखिए कुछ इस तरह से लगता है, डबल गियर के ऊपर लगता है। इसको देना ही पड़ता है क्योंकि अगर इसको ना दिया जाए तो गियर बॉक्स से और भी ज़्यादा साउंड आएगा, ठीक है। तो इसको लगाना ना भूलें। अभी दोस्तों लगाने के बाद इसमें देखिए गैस्किट आपको डालना पड़ेगा, ठीक है। गैस्किट जो वाशर है तो गैस्किट वाशर फिलहाल मेरे पास नहीं है, तो इसके लिए मैं रेजिबोन यूज़ कर रहा हूँ। रेजिबोन आपका गैस्किट की तरह ही काम करता है। तो देखिए इसको भी किस तरह से लगाना है दिखा देता हूँ। देखिए आपको एक साइड से आपको कुछ इस तरह से लगाना है। तो देखिए पूरा जो रेजिबोन है मैं लगा लिया गियर बॉक्स पे। अभी दोस्तों हाथ से थोड़ा आपको फैला देना है कुछ इस तरह से। तो देखिए रेजिबोन को अच्छी तरह से लगा लिया। अभी दोस्तों ऊपर का जो गियर बॉक्स का जो आपका केस है उसको भी लगा लेना है कुछ इस तरह से, ठीक है। देखिए आपका बैठ जाता है आपका आराम से और ऊपर में थोड़ा ठोक देना है, ठीक है। ठोक के आपका पूरा सेटिंग हो चुका है। अभी दोस्तों इसका जो बोल्ट है सभी बोल्ट को लगा के आपको फुल टाइट देना है, ठीक है। किसी बोल्ट को आपको ढीला नहीं छोड़ना है। तो देखिए गियर बॉक्स पूरा रेडी हो चुका है। अभी दोस्तों इसको गाड़ी पे लगाना है और इस साइड का जो आपका पाइप था उसको पहले लगा लेता हूँ। तो दोस्तों देखिए इस साइड का पाइप को भी लगा लिया। अभी दोस्तों इसको गाड़ी पे सेटिंग कर लेते हैं। आप जिस तरह से खोला था उसी तरह से लगा लेना है। तो देखिए फाइनली गाड़ी पे लगा चुके हैं गियर बॉक्स को। अभी दोस्तों इसका जो एलन की बोल्ट है, एलन की बोल्ट को लगा लेते हैं। उसके बाद इसका मोटर और यू क्लैम, ठीक है, और बैलेंस रोड सभी को लगा लेते हैं। लगाने के बाद आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों देखिए इस साइड का जो एलन की बोल्ट था उसको लगा लिया और मोटर की भी फिटिंग कर लिया, ठीक है। इस साइड का जो आपका यू क्लैम था, यू क्लैम को भी फुल टाइट दे दिया और उस साइड का जो आपका बैलेंस रोड था उसको भी लगा लिया। फाइनली जो है आपका पूरा रेडी हो चुका है गाड़ी। और दोस्तों आप अगर इस चैनल पे नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।